ಅದೇನೋ ನಲ್ಪತ್ರಿ ನಲ್ಪತ್ರಿ. Please rise and be upstanding to welcome the Honourable Prime Minister of India. Ladies and gentlemen, you may now be seated. May I ask Mrs. Kalera Namborisi to garland the Honourable Prime Minister . May I now request the Chancellor of the University and Fiji's Minister for Education, National Heritage and Arts, Honourable Dr. Mahendra Reddy, to officially welcome the Honourable Prime Minister to the Fiji National University. Our esteemed guest, the Honourable Prime Minister of India, Shri Narendra Modi ji, on behalf of the community of scholars, academics, students, friends and well-wishers of the Fiji National University, and the various stakeholders present today, it is my great honor to welcome you to the Fiji National University. Sir, the Fiji National University is a new university established by the Bainimarama government in 2009. It was established through the merger of six existing state institutions. As such, it is a very new university. Yet, it comprises some of the oldest training institutions in Fiji, more specifically, the medical school, which was established by the colonial government 120 years ago, the nursing college, established 122 years ago. It also comprises our National Agriculture College and the Technical Training College, both established about 50 years ago. And the teacher training colleges, which, sir, had their roots at this very campus in 1940s. This campus, Nasinu, sir, is historic for education in Fiji. Here we had the first secondary school established by the colonial government to provide education to selected Fijians. This was in 1907. Thereafter, the school moved and made way for the first teacher training college in Fiji. Our Prime Minister inaugurated the Fiji National University on 15th February 2010. Its foundation states, Navuli Vinaka Savuni Sautu, Vidya Dadati Sambanta. So the establishment of Fiji National University signifies the value which the government of Fiji and the people of Fiji have on education. Our mission, vision, values and responsibility are nothing but to create knowledge and disseminate knowledge that will lift the living standards of people of Fiji, the Pacific, and we also hope, sir, the world.
In this regard, we of the university acknowledge the fullest contribution of government through not only enabling the university with resources, but also assuring it with the fullest strength of academic freedom. That you have agreed to give your public address at Fiji National University is of immense historical and academic significance for us. We look forward to this eagerly. Sir, for most of us gathered here, you need no introduction. However, protocol demands that I say a few words of introduction for the benefit of the audience here and for those in the numerous halls on our campuses and the people streaming into this event live around the world. Ladies and gentlemen, Shri Narendra Modi was elected as Prime Minister of India in May 2014. Until then, he was the Chief Minister of the State of Gujarat, serving in that position continuously from October 2001. One amongst the many of his greatness is that despite leading the world's largest democracy and being recognized, for example, by Forbes magazine as one of the world's most powerful person or as one of the most influential leaders of the world, as the Time magazine did recently, the Honourable Prime Minister has a firm and unwavering focus on people, oriented aspects of life and governance. He has moved the world with policies like a bank account for every Indian adult, cleaning the mighty river Ganga by 2019, ensuring that each family in a country of 1.2 billion people has a house of their own by 2022, and the list is long. Leaders of great names fitter him. It is, ladies and gentlemen, our great honor to hear him address us today. May I, sir, kindly invite you to present your address. Chancellor and the Honourable Minister of Education, Dr. Mahendra Reddy, Vice Chancellor of the Fiji National University, ladies and gentlemen, Nishan Bula, Namaste. मैं तय नहीं कर पा रहा हूं कि किस विषय पे बोलूं और आप क्या सुनना चाहते होंगे. इज देयर एनीवन हु टू इंटरप्रेट? साइमल्टेनियसली इज गोइंग ऑन. फिजी की मेरी पहली मुलाकात है और भारत के प्रधानमंत्री की 33 साल के बाद मुलाकात है. यहाँ के जीवन में ऐसे कई मूल्य हैं जो हमें और भारत को जोड़ते हैं. और ये भारत का भी दायित्व बनता है और फिजी का भी दायित्व बनता है कि हम उन मूल्यों को जितना अधिक बढ़ावा दें, उन मूल्यों को जितनी अधिक ताकत दें, उतना हमारी विशालता में भी फर्क पड़ेगा और हमारी ताकत में भी बढ़ोतरी होगी. लोकतंत्र, डेमोक्रेसी,
आज दुनिया में उसका जो मूल्य है, उसका जो महात्म्य है, किसी न किसी रूप में दुनिया के सभी देश लोकतंत्र की ओर आगे बढ़ने के लिए मजबूर हो रहे हैं। कुछ लोग चाहते हुए करते होंगे, कुछ लोग मजबूरन करते होंगे, लेकिन आज विश्व में एक वातावरण बना है कि अगर वैश्विक प्रवाह में अगर हमें अपनी जगह बनानी है तो लोकतंत्र दुनिया के साथ जुड़ने का एक सबसे बड़ा सरल रास्ता बन गया है। फिजी ने बहुत उतार चढ़ाव देखे हैं, लेकिन एक खुशी की बात है कि कुछ महीने पहले लोकतांत्रिक ढंग से आपने अपनी सरकार चुनी है। फिर एक बार फिजी ने लोकतंत्र में आस्था प्रकट की है, और जब फिजी लोकतंत्र में आस्था प्रकट करता है तब वो सिर्फ फिजी तक सीमित नहीं रहता है। लोकतंत्र की ऐसी ताकत है कि जो फिजी को विश्व के लोकतांत्रिक फलक पर उसकी जगह बना देता है। और लोकतंत्र की ऐसी व्यवस्था है जहां हर एक को अपना जीवन, अपना लक्ष्य, अपने इरादे, अपने सपने उसे साकार करने का रास्ता चुनने का हक रहता है। वो अपनी जिंदगी के फैसले आया एक राष्ट्र के रूप में भी, एक सामूहिक मन के साथ कर सकता है। और अगर कोई गलती भी हो जाए तो लोकतंत्र की ऐसी व्यवस्था है कि उसमें सुधार की पूरी संभावना रहती है। मैं आशा करूंगा कि फिजी ने जो लोकतंत्र के मार्ग को स्वीकार किया है, वो और फले फूले खिले, यहां का मन भी लोकतांत्रिक बने, व्यवस्थाएं भी लोकतांत्रिक बने, और न सिर्फ फिजी, इस भूभाग के और छोटे छोटे कई टापू हैं, देश हैं, उनके जीवन पर भी फिजी की लोकतांत्रिक प्रक्रियाओं का प्रभाव पैदा हो। और मुझे विश्वास है कि आने वाले समय में यहां का लोकतंत्र और अधिक मजबूत होगा और अधिक सामर्थ्यवान होगा। दुनिया और एक क्षेत्र पर आज सर्वाधिक ध्यान केंद्रित हो रहा है, और वो है ज्ञान, शिक्षा। दुनिया इस बात को मानती है कि 21वीं सदी ये ज्ञान की सदी है, और अगर 21वीं सदी ज्ञान की सदी है तो 21वीं सदी में जो भी आगे बढ़ना चाहता है, जो भी अपनी जगह बनाना चाहता है, वो गरीब से गरीब देश क्यों ना हो, अमीर से अमीर देश क्यों ना हो, ताकतवर देश क्यों न हो, लेकिन उसे भी ज्ञान अर्जित करने के मार्ग पर जाना पड़ेगा, ज्ञान के आधार पर आगे बढ़ने का प्रयास करना पड़ेगा।
और ज्ञान के फल कितने विस्तृत हो रहे हैं, पूरा ब्रह्मांड ज्ञान पिपासुओं के लिए एक पूरा खुला मैदान है। और पूरे ब्रह्मांड की जो स्थिति है उसमें आज मनुष्य जो जानता है वो तो शायद 1% भी नहीं जानता होगा, अभी तो और कुछ जानना बाकी है। और उसके लिए ज्ञान हो, रिसर्च हो, प्रयोग हो, इस पर जितना बल मिलता है उतना ही जीवन नई ऊंचाइयों को प्राप्त करता है। और हमारी यूनिवर्सिटीज, हमारे शिक्षा के धाम, एक तो उनका रास्ता ये हो सकता है जो किताबों में है वो परोसते चले जाएं, पीढ़ी दर पीढ़ी हम देते चले जाएं, हमारे दादा जो किताब पढ़ते थे हम भी वही पढ़े, और हमारे पोते जो पढ़ने वाले हम भी उनके लिए छोड़ के चले जाएं, तो वो जब जीवन की स्थगितता होती है, एक रुकावट आ जाती है। लेकिन हर पीढ़ी आने वाली पीढ़ी के लिए कुछ नई खोज करके जाती है, नए आविष्कार करके जाती है, कुछ नया प्राप्त करके दुनिया को देने का सामर्थ्य रखती है। तो खोज करने वाला जो पीढ़ी है वो क्षेत्र के लोग हैं, वो रिलेवेंट बने रहते हैं, नहीं तो वे भी इरेलेवेंट हो जाते हैं। और इसलिए यूनिवर्सिटीज का काम रहता है कि मूलभूत तत्वों का तो जरूर हम पढ़ाना पड़ेगा, लेकिन मूलभूत तत्वों को पढ़ते पढ़ाने के बाद उन्हीं मूलभूत तत्वों के आधार पर नए आविष्कार की ओर कैसे चला जाए, नई खोज की ओर कैसे चला जाए, मानव कल्याण के लिए जो आवश्यक है उन आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए हम क्या कर सकते हैं। विश्व ने पिछले 200 साल में जितने आविष्कार किए हैं उससे ज्यादा गत 30-40 साल में किए हैं। जगत पूरी तरह बदल चुका है, नए आविष्कारों ने जीवन को समेट लिया है। हम कल्पना कर सकते हैं 20 साल पहले मोबाइल फोन का क्या रोल था और आज क्या रोल है, एक इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने जीवन को कैसे बदल दिया, जीवन की तरफ देखने का दृष्टिकोण कैसे बदल गया, जीवन जानने के रास्ते कैसे बदल गए, एक आविष्कार पूरे युग को कैसे बदल देता है, ये हमारे सामने हुई घटनाएं। क्योंकि हम उस जीवन को भी जानते हैं जबकि मोबाइल फोन या कनेक्टिविटी नहीं थी, और हम उस जीवन को भी जानते हैं कि जो उसके बिना जीने के लिए मुश्किल कर देता है। उन दोनों चीजों के हम साक्षी हैं। हम कैसे ऐसे ऐसे अवस्था के लोग हैं जो दोनों के बीच ऐसे खड़े हैं, जो कल भी देखा है और जो आने वाली कल की संभावना भी देख रहे हैं, और यही हमें प्रेरणा देती है। और इसलिए यूनिवर्सिटीज वो सिर्फ ज्ञान परोसने के केंद्र नहीं होते हैं, यूनिवर्सिटीज ज्ञान अर्जित करने के केंद्र बनते हैं, संशोधन करने के केंद्र बनते हैं। और मुझे विश्वास है कि भले ये यूनिवर्सिटी नई हो, लेकिन ये नई यूनिवर्सिटी भी आने वाले दिनों में इस पूरे रीजन के लिए, यहां की समस्याओं के लिए, यहां सामान्य मानव के जीवन में बदलाव लाने के लिए वो कौन सा सामर्थ्य पड़ा हुआ है, जिस सामर्थ्य को तब तक हमने छुआ नहीं है, उस सामर्थ्य को कैसे छुआ जाए और उस पर से हम कैसे आगे बढ़ सकते हैं, इसके दिशा में अगर प्रयास होता है तो मैं मानता हूं कि यूनिवर्सिटी का काम सार्थक हो जाता है। भारत में नई सरकार बनी है, अभी तो इस सरकार की उम्र 6 महीने है, लेकिन भारत
सिर्फ भारत के लिए नहीं जी सकता है, न ही भारत का निर्माण सिर्फ भारत के लिए बना है। हमारे ऋषियों ने, मुनियों ने, महापुरुषों ने भी यह हमेशा कहा है कि भारत एक वैश्विक दायित्व को लेकर के पैदा हुआ है, उसका जीव मात्र के लिए, जगत मात्र के लिए कोई ना कोई दायित्व है, और उस दायित्व को पूरा करने के लिए उस देश को पहले सज्ज होना पड़ता है, अपने आप को सामर्थ्यवान बनाना पड़ता है। भारत वो देश नहीं है कि वहां के करोड़ों करोड़ों नागरिकों का पेट भरने के लिए देश चलाया जाए। भारत वो देश है जिसने विश्व को कुछ देने की जिम्मेवारी उसके सर पे है। वो क्या देगा, कब देगा, कैसे देगा, कौन देगा, ये तो समय की तय करेगा, लेकिन उसका कोई वैश्विक दायित्व है इस बात में किसी को कोई आशंका नहीं है। दुनिया कहती है कि 21वीं सदी एशिया की सदी है, और कुछ लोग कहते हैं कि एशिया में कुछ लोगों को लगता है चीन की सदी है, किसी को लगता है कि हिंदुस्तान की सदी है, लेकिन इस बीच में इस बात में कोई दुविधा नहीं है कि सारा विश्व ये मानता है कि 21वीं सदी एशिया की सदी है। अगर 21वीं सदी ज्ञान की सदी है और 21वीं सदी एशिया की सदी है, तो फिर तो भारत की जिम्मेवारी और बढ़ जाना बहुत स्वाभाविक है। लेकिन क्योंकि जब जब मानव जात ने ज्ञान युग में प्रवेश किया है, तब तब भारत विश्व गुरु के स्थान पर रहा है। पूरा 5000 साल का इतिहास देखा जाए, सोने की चिड़िया कहलाता था। ज्ञान युग उसका नेतृत्व हमेशा भारत ने किया है। शायद बाहुबल में वो काम नहीं आया होगा, धन बल में भी काम नहीं आया होगा, लेकिन जब ज्ञान के बल का सामर्थ्य की बात आती है तो भारत हमेशा आगे निकल चुका है। और इसलिए भारत का दायित्व बनता है को ज्ञान के माध्यम से और नई विधाओं का आविष्कार करके दुनिया के सामने अपनी ताकत को दिखाएं। और भारत में सामर्थ्य है। अभी भारत ने मंगलायन में सफलता प्राप्त की। कुछ लोगों को लगता होगा भाई लोग चंद्र पर जा रहे हैं, अब मंगल पर गए उसमें क्या है। लेकिन पहले ही प्रयास में मंगल पर पहुंचने वाले हम अकेले हैं। और आज डीजल और पेट्रोल के दाम इतने हैं कि एक किलोमीटर कहीं जाना है तो कम से कम 10 रुपये खर्चा होता है। हमें मंगलयान पहुंचने में 1 किलोमीटर का सिर्फ 7 रुपये खर्चा हुआ है। यह संभव इसलिए होता है कि युवा शक्ति में सामर्थ्य है, और भारत ने इसे एक सौभाग्य भी माना है, एक जिम्मेवारी भी मानी है, और एक अवसर भी माना है। सौभाग्य यह है कि हम उस युग के अंदर हैं जबकि दुनिया में हिंदुस्तान सबसे जवान है। 65% जनसंख्या हिंदुस्तान की 35 साल से कम उम्र की है। जिस देश में 800 मिलियन लोग जो 35 साल से कम उम्र के हैं, जबकि सारी दुनिया में सबसे ताकतवर देश भी बूढ़े होते चले जा रहे हैं, तो ये एक अवसर है पूरे मानव जात की सेवा करने के लिए। हिंदुस्तान के नौजवान के पास अवसर है, उसे अपने आप को सज्ज करना होगा। और हमारी सरकार का प्रयास ये है कि हमारी युवा शक्ति को अवसर दें,
और इसलिए एक बहुत बड़ा अभियान चलाया है स्किल इंडिया। दुनिया को जो वर्कफोर्स की जरूरत है उस प्रकार का ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट कैसे हो, स्किल डेवलपमेंट कैसे हो, हर भुजा में हुनर कैसे हो ताकि वो दुनिया को कुछ न कुछ दे सकें। और ये हुनर ही तो है जिसके कारण सदियों पहले भारतीय दुनिया के कोने कोने में पहुंचे थे। आपके पूर्वज फिजी भी तो आए थे। वो हुनर, वो सामर्थ्य विश्व की आवश्यकताओं के अनुसार हुनर, विश्व पर बोझ बनने के लिए नहीं, विश्व के भले भलाई के लिए, इस युवा शक्ति को स्किल डेवलपमेंट के माध्यम से सज्ज करना, जोड़ना, उसका एक ग्लोबल एक्सपोजर बने, उसका सोचने का दायरा ग्लोबल बने, वो वैश्विक परिवेश में सोचने लगे, वो वैश्विक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए अपने आप को सज्ज करने के लिए आतुर हो, ऐसी एक व्यवस्था बनाने का प्रयास हमने प्रारंभ किया है। और मुझे पूरा भरोसा है कि जिम्मेवारी हिंदुस्तान निभाएगा, दुनिया की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए भारत इस काम के लिए अपने आप को कर पाएगा। एक जमाना था, शिक्षा का महत्व था, अक्षर ज्ञान का महत्व था, पढ़ने पढ़ाने का महत्व था, लेकिन वो युग बहुत पीछे रह गया है। आज कितने ही पढ़े लिखे क्यों न हो, लेकिन अगर आप इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और कंप्यूटर से अनभिज्ञ है, अगर आपका अज्ञान है, तो कोई आपको शिक्षित मानने को तैयार नहीं है। परिभाषा बदल गई है और ये नई टेक्नोलॉजी की गति इतनी तेज है कि अगर आप कंप्यूटर पर काम कर रहे हैं और अगर आपकी माताजी देखे या दादी माँ देखे तो गर्व करते, हाँ बेटा तुझे इतना सारा आता है, कैसे करते हो। लेकिन अगर आपका 10 साल का पोता देख ले तो कहता है, क्या दादा आपको कुछ नहीं आता है। ये इतना अंतर है दो पीढ़ी पे कि जिस काम के लिए आपकी दादी माँ गर्व करती है कि मेरा पोता बहुत अच्छा जानता है, उसी व्यक्ति को उसी काम करता हुआ देख करके पोता कहता है, दादा तुम्हें कुछ नहीं आता है, आप अनपढ़ हो। आप कल्पना कर सकते हैं, तीन पीढ़ी मौजूद हो तो इतने ही दायरे में ज्ञान विज्ञान और टेक्नोलॉजी ने कितना बड़ा दायरा बदल दिया है। और तब जाकर के हम उसे अछूते नहीं रह सकते। एक समय था गरीब और अमीर के बीच की खाई की चर्चा हुआ करती थी, हैव एंड हैव नॉट की चर्चा हुआ करती थी एक दुनिया के अंदर। आने वाले दिनों में चर्चा उस बात की होनी चाहिए, है डिजिटल डिवाइड की, और पूरा विश्व अगर डिजिटल डिवाइड का शिकार बन गया तो जो पीछे रह गया है उसको आगे जाने में दम उखड़ जाएगा। और इसलिए कैसे भी करके दुनिया को इस डिजिटल डिवाइड के संकट से बचाना पड़ेगा। भारत ने कोशिश की है डिजिटल इंडिया, ये सपना देखा है, जैसे एक सपना देखा है स्किल इंडिया, दूसरा सपना देखा है डिजिटल इंडिया। आधुनिक से आधुनिक विज्ञान, आधुनिक से आधुनिक टेक्नोलॉजी उसकी वहां उंगलियां पर होनी चाहिए, वो सामर्थ्य उसमें होना चाहिए। और भारतवासियों के संबंध में लोगों का देखने का दृष्टिकोण बड़ा अलग है।
मुझे एक घटना बराबर स्मरण आती है. मैं एक बार ताइवान गया था, तो ताइवान में जो उनका एक इंटरप्रेटर था वो कंप्यूटर इंजीनियर था, और मेरी कोई 7-8 दिन की वहाँ टूर थी, तो मेरे साथ रहता था वो ताइवानी चाइनीज लैंग्वेज ज़्यादा उपयोग करते हैं, बोलता है तो वो मुझे इंटरप्रेट करता था, वही काम करता था. 24 घंटों मेरे साथ रहता था, धीरे धीरे दोस्ती हो गई. तो फिर एक दिन हिम्मत करके उसने मुझे पूछा आखिरी दिनों में कि मैं आपको एक बात पूछूं. मैं कहा पूछिए. बोले आपको बुरा नहीं लगेगा ना. मैं कहा नहीं नहीं आप पूछ लीजिए. नहीं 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 मैं नहीं नहीं आपको बुरा लग जाएगा. बेचारा संकोच कर रहा था, पूछ नहीं रहा था. मैंने कहा बताइए ना क्या पूछना है आपको. उसने कहा कि हमने सुना है पढ़ा है कि हिंदुस्तान तो जादू टोना करने वाले लोगों का देश है, ब्लैक मैजिक वालों का देश है, सांप सपेरों वालों का देश है. बोले सचमुच में ऐसा देश है. मैंने पूछा मुझे क्या, मुझे देख करके क्या लगा तुझे. मैं तो कोई जादू वादू करता नहीं हूं. उसने कहा नहीं आपको देखने के बाद ही मन करता है मैं पूछूं क्या है. मैंने कहा तुम्हारा सवाल सही है. एक जमाना था हमारे पूर्वज सांप सपेरे की दुनिया में जीते थे, लेकिन अब हमारा बड़ा डिवेल्यूशन हो गया है. अब हमारे में कोई वो ताकत सांप वाली रही नहीं है, और इसलिए हम माउस से खेलते हैं. और हिंदुस्तान का नौजवान माउस पर उंगली दबा करके दुनिया को हिलाने की ताकत रखता है. आज ये सामर्थ्य हमने पैदा कर दिया. ये नया डिजिटल वर्ल्ड है, उसमें भारत के नौजवानों ने अपनी कमाल दिखाई है, लेकिन इतने से ही सीना तान करके रहने से काम नहीं चलने वाला है. हमने आने वाली शताब्दी की आवश्यकताओं के अनुसार अपने आप को सज्ज करना होगा, अपने आप को तैयार करना होगा, उन नई ऊंचाइयों को पार करना होगा. और वो अगर हम कर पाते हैं तो हम विश्व को बहुत कुछ दे सकते हैं. हमारा प्रयास उस दिशा में है. हमने एक ऐसा अभियान चलाया है जो यहाँ हिंदुस्तान के लोग रहते हैं उनको जरूर मन को पसंद आया होगा, और वो है स्वच्छता का अभियान, क्लीनलीनेस. क्योंकि आपके बच्चे हिंदुस्तान आने की बात होती थी, नहीं उनका नाक सिकुड़ जाता है. हम ऐसा देश बनाएंगे आपके बच्चों को वहां आने का मन कर जाए. अब उसको नाक सिकोड़ने की इच्छा नहीं होगी, उसको आने का मन कर जाएगा. ऐसा देश बनाना है, और इस दिशा में प्रयास कर रहे हैं. आज सुबह में आया, यहाँ की सरकार ने बहुत ही स्वागत किया, सम्मान किया. हमने कुछ घोषणाएं की हैं, कुछ निर्णय किए हैं. एक तो अब भारत की तरफ दुनिया का बहुत ध्यान है, सारी दुनिया भारत की तरफ देख रही, तो जाना चाहते हैं, आना चाहते हैं. लेकिन आपको कभी कभी तो लगता होगा भाई अस्पताल जाना अच्छा है लेकिन एम्बेसी में जाना बुरा है. मैं भले फिजी पहली बार आया लेकिन आपकी पीड़ा मुझे पता रहता है. लेकिन आप सज्जन लोग हैं इसलिए शिकायत करते नहीं हैं. हमने निर्णय किया है अब फिजी से और ये इस पैसिफिक महासागर के टापुओं से आने वाले लोगों के लिए वीजा ऑन अराइवल.
बातें छोटी छोटी होती हैं लेकिन वही बदलाव लाती है और उस दिशा में हम काम कर रहे हैं। आज भारत ने ये भी कहा है कि फिजी में स्मॉल और मीडियम लेवल के जो इंडस्ट्रीज हैं उनको अपग्रेड करने के लिए 5 मिलियन अमेरिकन डॉलर फिजी को हम देंगे। फिजी के नागरिकों को भारत स्कॉलरशिप देती है, यहाँ के स्टूडेंट्स को, यहाँ के ट्रेनीज को। हमने निर्णय किया है कि वो संख्या अब डबल कर दी जाएगी। जो समुद्री तट पर रहने वाले देश हैं, भारत के पास भी बहुत बड़ा समुद्री तट है और जब ग्लोबल वार्मिंग की चर्चा होती है तो समुद्री तट पर रहने वाले सबसे ज़्यादा चिंतित होते हैं। और कभी पढ़ लें नॉस्ट्राडम की आगाही तो उनको तो कल ही दिखता है कल ही डूबने वाला है, ऐसा ही सोचता है वो। और कभी अखबार में आ जाता है 2 मीटर समुद्र चढ़ जाने वाला है, कभी 3 मीटर, तो वो सोचता है मेरा घर तो दूर ले जाओ भाई। एक बहुत बड़ा तनाव रहता है और उसमें भी अगर एक बार ज़्यादा ही वेव में उछाला आ गया तो लगता है यार लगता है अब तो आया, मौत सामने दिखती है। ग्लोबल वार्मिंग की चिंता है, दुनिया को चिंता है और ऐसी जगह पर रहने वालों को ज़्यादा चिंता है। भारत भी उसमें से एक है। इसकी समस्या का समाधान खोजना पड़ेगा, हमारी जीवन शैली को बदलना पड़ेगा। एक्सप्लोइटेशन ऑफ द नेचर ये क्राइम है, ये हमने स्वीकार करना पड़ेगा। मिल्किंग ऑफ द नेचर इतना ही मनुष्य को अधिकार है, एक्सप्लोइटेशन ऑफ द नेचर मनुष्य को अधिकार नहीं है। तो जो बिगड़ा सो बिगड़ा लेकिन आगे न बिगाड़े, ये जिम्मेवारी हमने निभानी होगी, पूरे विश्व को निभानी होगी। लेकिन जो बिगड़ा है उसको भी बनाने की कोशिश करनी होगी और इसलिए इस बार हमने तय किया है 1 मिलियन अमेरिकन डॉलर से एक एडेप्शन फंड के रूप में एक फंड बनाया जाएगा ताकि इस भूभाग में टेक्नोलॉजी के लिए अपग्रेडेशन करके इस ग्लोबल वार्मिंग के तूफानों से कैसे बचा जा सके, यहाँ के जीवन को कैसे रक्षा मिले, उस दिशा में काम करने का आज हमने निर्णय किया है। ग्लोबल वार्मिंग की चर्चा करते हैं तो एनर्जी एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ सबसे ज़्यादा चिंता का विषय रहता है और उसके लिए हमने तय किया है कि रिन्यूएबल एनर्जी हो, सोलार एनर्जी हो, विंड एनर्जी हो, इसको जनरेशन के लिए इस प्रोजेक्ट को करने के लिए 70 मिलियन अमेरिकन डॉलर का लाइन ऑफ क्रेडिट देने का हमने तय किया। फिजी के पार्लियामेंट की लाइब्रेरी आधुनिक बने, ई लाइब्रेरी बने, उसकी जिम्मेवारी भी भारत लेगा ताकि हाँ उस लाइब्रेरी का उपयोग हर किसी को हो सके। यह राजदूत निवास भवन बनाने का सोचा है, आप लोग मिलकर के देखिए बनाइए, हम लोग आपके साथ रहेंगे। तो कई ऐसी बातें हैं जिसको लेकर के हम देश को नई ऊंचाइयों पर ले जाने का प्रयास, और वो मोदी नहीं कर रहा है, नहीं सरकार कर रही है, 125 करोड़ देशवासी कर रहे हैं। हर हिंदुस्तानी के मन में एक जज्बा पैदा हुआ, उसको लगता है नहीं मेरा देश ऐसा नहीं रहना चाहिए। और कभी कभी तो लगता है कि लोग बहुत आगे हैं, सरकार बहुत पीछे है, लेकिन जिस तेज गति से आज देश चल पड़ा है वो चलता रहेगा। और भारत लोकतांत्रिक मूल्यों के कारण, वसुधैव कुटुंब की भावना के कारण, सर्वे अपि सुखिनः सन्तु सर्वे सन्तु निरामया, ये भाव के कारण, जिसकी सोच, जिसके विचार, जिसके आचार में ये चिंतन पड़ा है, वो अगर ताकतवर होता है तो फिजी का भी भला होता है, इस उपखंड का भी भला होता है, मानव जात का भी भला होता है, हर एक की भलाई के काम में आने वाला देश बन सकता है। तो मैंने प्रारंभ में कहा था
एक वैश्विक दायित्व को निभाने के लिए राष्ट्र को तैयार होना चाहिए और जिस दिशा में दुनिया जा रही है उसमें लगता है कि भारत अपने मूलभूत चिंतन के द्वारा विश्व की बहुत बड़ी सेवा कर सकता है और उस दिशा में काम करने का प्रयास चल रहा है। मुझे आप सबके बीच आने का अवसर मिला, मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ। मैं यूनिवर्सिटी को मेरी बहुत शुभकामनाएं देता हूँ और मैं चाहूँगा कि यहाँ से भी ऐसे रत्न पैदा हो जो पूरी मानव जात को चमकती करने का सामर्थ्य रखते हो, ऐसी यहाँ की शिक्षा दीक्षा बने। बहुत बहुत शुभकामनाएं, धन्यवाद। May I call upon the Vice Chancellor of the University, Dr. Ganesh Chand, to deliver his appreciation to the Honourable Prime Minister. The Honourable Prime Minister of India, Shri Modi ji, on behalf of the Fiji National University community, I thank you sincerely for your most gracious an exceptional address towards the community of scholars, academics, students, friends, well-wishers of the Fiji National University, our colleagues from the other two universities in Fiji, and the various stakeholder members who are present here today. Say, your address, without any doubt, would become the subject of huge quantum of academic work in the Pacific. The issues that you have raised are very pertinent for all of us. Scholars from Fiji and the Pacific, and we also believe the world, would from now be quoting from your address, they'd be debating it in classrooms, and they'll be writing papers, books, and dissertations on them. The matters that you have covered are critical for us, and particularly for those of us who have our homes on small islands scattered widely in the vast stretches of the ocean. Your address is a solid reassurance that we would not be left in the Pacific to swim aimlessly in the rising oceans due to climate change, and indeed that our homes would remain our abodes forever. Prime Minister, say, the fundamental value that you have espoused to us, that India and Fiji, and indeed the Pacific, are bound by certain common bonds, bonds of humanity, bonds of sharing, bonds of democracy and respect for one another, is a timely reminder to all of us in Fiji and the Pacific who have gone through, as you recognize, say, tumultuous past recently. The world now recognizes India as a strong and a global power. For us, at the Fiji National University, we have valued the contributions of India to our development. We have about 300 plus academics from India working with us. And there are similar numbers at other universities as well as in other state and private sector institutions. The message that you have given to us on the digital divide and the importance of IT is indeed very timely. Say, as you are aware, Fiji has about 300 islands within the country. Some of them are very remote. It takes 5 to 6 days by ocean to reach another part of Fiji by ocean.
when a person there gets sick, it becomes very, very difficult for that person to have access to the type of medical services that we would all want to provide the people of Fiji. In that context, say, the contribution of the people of India and institutions from India to Fiji is immense. We have recently entered into some agreements with renowned hospital, for example, the Apollo Hospital, to offer telemedicine services in Fiji. And I say, I'm so grateful to advise you and the audience here that the Fiji National University and Apollo, they have signed a memorandum of understanding today, which will ensure that the contributions to developments in the medical field by Apollo Medical College would be shared with the Fiji National University. Sharing of curriculum and the e-platform for medical knowledge, together with strengthening of our own medical facilities, is something which is on high priority for all of us. And I recognize, say, the presence of Ms. Sangeeta Reddy, who has traveled from India to be with us on this particular occasion to help us advance this particular interest that Fiji has. Prime Minister, say, the announcements that you have made, visa on arrival, the contribution for support towards SMEs, scholarship, etc., are going to be very critical for the people of Fiji and indeed the Pacific. But most important of all is the open arms with which you have made available the resources and the thinking capacity of India for all of us. For that, we shall be eternally grateful. And we would hope that in future, we would continue to strengthen that relationship at the academic level, as well as at the intellectual level, where joint researchers, joint projects would become the part of our coexistence in this global world. Prime Minister, say, your address here is historic. It's historic for a number of reasons. For the first time in the history of Pacific, we have had an address, a public address, by any world leader at a university campus. Never has it happened in the past where a leader of world significance, a leader of a country with more people than the total population of the Pacific, has spoken, and spoken so openly about living and life on this planet Earth. We are so fortunate to have you with us. Obviously, this is our first for Fiji National University, and for my colleagues from other universities. As such, while we are so joyful, we also recognize that we do not have the stock of experience to make your reception and your visit here more productive and more valuable to us. Say, if there has been any lapse on our part, please accept our sincere apologies. We do hope that you will remember the Fiji National University, our colleagues from the other universities, and the people of Fiji sincerely. It is with that in mind, I wish to seek your permission to present you with a small token of appreciation from the Fiji National University.
honourable Prime Minister say thank you very much. Minaka vakalevu hirudaya se dhanyavad. कृपा कीजिए